सो हे गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि गाइस अगर आप लोग व्हाट्सएप यूज करते हैं तो कभी ना कभी आप लोगों के साथ एक प्रॉब्लम होता होगा कि गाइस आपके व्हाट्सएप पे कोई भी अगर मैसेज करता होगा तो उसका जो नोटिफिकेशन आता है ऊपर में, उसका जो नोटिफिकेशन का साउंड बजता है, नोटिफिकेशन का जो टोन बजता है वो गाइस नहीं बजता होगा, जिसके वजह से गाइस आप लोगों को काफी ज्यादा प्रॉब्लम होता होगा। आपके व्हाट्सएप पे किसी का भी मैसेज आता होगा तो आप लोग को पता ही नहीं चल पाता होगा कि आखिर करके व्हाट्सएप पे मैसेज आया है या फिर नहीं आया है। ठीक है। सेकेंड गाइस, जो आप लोग को प्रॉब्लम होता होगा कि गाइस आपके व्हाट्सएप पे जो है कोई मैसेज करता होगा तो उसका नोटिफिकेशन यहाँ ऊपर में शो नहीं होता होगा। ठीक है। सो आज के इस वीडियो पे इन्हीं दोनों प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो गाइस काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। और हाँ गाइस, आप लोग अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। और हमारे चैनल पर आप लोग नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि गाइस मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन जो है आप लोग को मिल सके। और हाँ गाइस, आप लोग अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो मेरा इंस्टाग्राम का यूजर नेम आपको यहाँ साइड में देखने को मिल जाएगा स्क्रीन पे, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। सो चलिए टाइम बिना वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का जो व्हाट्सएप एप्लीकेशन है इसको ओपन कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं ऊपर के साइड में टॉप पे राइट साइड कॉर्नर पे थ्री डॉट दिखाई देगा। थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ओके, जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। गाइस आप नीचे के साइड में देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है सेटिंग। सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ओके, यहाँ जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नोटिफिकेशन, यहाँ पे क्लिक कर देना है। ओके, यहाँ जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ टॉप साइड में यहाँ पे लिखा हुआ है कन्वर्सेशन टूल्स लिखा हुआ है, और यहाँ पे देख सकते हैं मेरे यहाँ पे ऑफ है। ठीक है। सो इसको आपको जो है अगर आपका ऑफ होगा तो इसको आपको ऑन कर लेना है। कुछ इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है। तो इसको यहाँ पे मैंने ऑफ कर लिया, ऑन कर लिया है। तो आप लोग कुछ इस तरीके से आप जो है यहाँ पे ऑन कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे नीचे के साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे भी ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सारे ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर लेना है। सो चलिए इसको भी यहाँ पे मैं ऑन कर लेता हूँ। ठीक है। नीचे में आपको जो है दो और भी ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो दोनों ऑप्शन को यहाँ पे जो है आपको ऑन कर लेना है। ठीक है। ऑन करने के बाद गाइस आपको क्या करना है कि अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, ठीक है, तो अच्छी बात है। अगर आपको प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का जो सेटिंग है इसको आपको ओपन कर लेना है। सो चलिए इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद नीचे की साइड में आपको स्क्रॉल करते हुए जाना है और आपको गाइस अपने फ़ोन के अंदर जो है एक सेटिंग ढूंढना है जिसका नाम है ऐप्स। आपके फ़ोन में एप्लीकेशन भी लिखा हुआ हो सकता है। ठीक है। हर एक कंपनी का अलग अलग होता है। ठीक है। मेरे फ़ोन में यहाँ पे ऐप्स लिखा हुआ है, शायद से आपके फ़ोन में एप्लीकेशन लिखा हुआ होगा। सो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है। सो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर लिया हूँ। ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है सी ऑल 86 ऐप्स। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। ठीक है। यहाँ क्लिक करने के बाद गाइस आपको ढूंढना है व्हाट्सएप एप्लीकेशन को। ठीक है। सो चलिए यहाँ से मैं व्हाट्सएप को ढूंढ लेता हूँ। ओके, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो व्हाट्सएप एप्लीकेशन मिल चुका है। सिंपली यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है नोटिफिकेशंस, यहाँ पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ऑल व्हाट्सएप नोटिफिकेशन, यहाँ पे मेरा ऑफ है। ठीक है। सो इसको यहाँ पे मैं ऑन कर लेता हूँ। अगर आपका ऑफ होगा तो इसको आपको ऑन कर लेना है। ठीक है। ऑन करने के बाद नीचे के साइड में आप देख सकते हैं काफी सारे ऑप्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं आप लोग सारे ऑप्शन को आपको यहाँ पे ऑन कर लेना है। मेरा ऑलरेडी आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑन है। अगर आपका ऑफ है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे जो है ऑन कर लेना है। ठीक है। आप देख सकते हैं मेरा सारे ऑप्शन यहाँ पे ऑन है। अगर आपका कोई भी ऑफ है तो इसको आपको ऑन कर लेना है। ठीक है। जैसे ही गाइस इस सेटिंग को आप लोग कर लेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा 100% गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूँ। ठीक है। सो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर से बताइएगा, और वीडियो आप लोग को पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। सो मिलते हैं गाइस एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।